पिछले कुछ दिनों से एक ऐसी ही कथित खबर सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही है। इसमें कहा गया है कि वैज्ञानिकों ने अंतरिक्ष में आवाज रिकॉर्ड की तो उन्हें ओम शब्द की ध्वनि सुनाई दी। वायरल दावे की सच्चाई क्या है, हमने इसकी पड़ताल की। अंतरिक्ष में नहीं होती है ध्वनियां, अंतरिक्ष में सुनाई दी ओम शब्द की ध्वनि। नासा के वैज्ञानिकों ने ध्वनि को रिकॉर्ड किया है। ये हम नहीं कह रहे, बल्कि ये दावा कर रहे हैं सोशल मीडिया यूजर्स। पिछले कुछ दिनों से ये खबर सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही है कि अंतरिक्ष में वैसे तो कोई ध्वनि नहीं होती, लेकिन जब नासा के वैज्ञानिकों ने वहां की आवाज रिकॉर्ड की तो उन्हें ओम शब्द की ध्वनि सुनाई दी। दरअसल एक फेसबुक यूजर ने एक रील शेयर की है जिसमें सूर्य जैसी आकृति के साथ कुछ ग्रह दिखाई दे रहे हैं और इसी तस्वीर के नीचे लिखा है, वैज्ञानिकों की माने तो अंतरिक्ष में कोई आवाज नहीं होती, लेकिन हाल ही में अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा ने ऑडियो क्लिप रिकॉर्ड किया जिसमें हिंदू धर्म के ओम शब्द का उच्चारण सुनाई देता है। गुड न्यूज टुडे की फैक्ट चेक टीम के लिए ये खबर नई थी और हैरान करने वाली भी, लिहाजा हमने वायरल पोस्ट की पड़ताल करने की सोची। वायरल पोस्ट की पड़ताल के लिए हमने अंतरिक्ष की ध्वनि को लेकर जब कीवर्ड सर्च किया तो हमें नासा का 12 अगस्त 2022 का एक ट्वीट मिला जिसमें नासा ने अंतरिक्ष में ध्वनि नहीं होने की धारणा का खंडन किया है और वहां की ध्वनि नासा के वैज्ञानिक कैसे रिकॉर्ड कर पाए इसके बारे में भी बताया है। नासा ने यहां ब्लैक होल का एक ऑडियो ट्वीट करते हुए लिखा है कि अंतरिक्ष में कोई ध्वनि न होने की भ्रांति इसलिए पैदा हुई क्योंकि अंतरिक्ष के ज्यादातर हिस्से में वैक्यूम यानी कि शून्य है। इस वजह से ध्वनि की तरंगों को वहां कोई माध्यम नहीं मिल पाता। वहीं एक आकाशगंगा समूह में इतनी ज्यादा गैस होती है कि हम वहां की असली आवाज को पकड़ पाएं। थोड़ा और सर्च करने पर हमें नासा के चंद्र एक्स-रे ऑब्जर्वेटरी का एक पॉडकास्ट भी मिला। इसमें भी ये बात साफ तौर से समझाई गई है कि अंतरिक्ष की भी अपनी एक आवाज है जो हवा और अलग अलग गैसों से मिलकर बनी है। दरअसल अंतरिक्ष में गैस के बादल हैं और ये गैस के बादल जब वाइब्रेट करते हैं तो आवाज को एक माध्यम मिल जाता है। आगे की पड़ताल में हमें नासा के ब्लॉग पर अंतरिक्ष में नासा द्वारा रिकॉर्ड की गई आवाजें भी मिली जिसे आप सुन सकते हैं। हमारे यहाँ तक की पड़ताल में ये तो तय हो गया कि अंतरिक्ष में आवाजें होती हैं, लेकिन अभी तक की पड़ताल में हमें इस बात के प्रमाण नहीं मिले थे कि अब तक रिकॉर्ड हुई अंतरिक्ष की आवाजों में कभी ओम की ध्वनि सुनाई दी है या फिर नहीं। लिहाजा अब हमने इसकी अलग से पड़ताल करने की सोची। इसकी पड़ताल के लिए जब हमने नासा की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर कीवर्ड सर्च किया तो हमें यहाँ ऐसी कोई जानकारी नहीं मिली। हमने नासा के ट्विटर हैंडल को भी खंगाला, लेकिन वहां भी हमें ऐसा कुछ नहीं मिला। मतलब इस बात में कोई सच्चाई नहीं है कि नासा के वैज्ञानिकों ने अंतरिक्ष में ओम की ध्वनि रिकॉर्ड की है, लेकिन अगर ये सच होता तो यकीनन इसे लेकर सभी जगह चर्चा हुई होती, मीडिया रिपोर्ट छपती, लेकिन हमें ऐसा कुछ नहीं मिला। कुल मिलाकर हमारी पड़ताल में वायरल हो रहा पोस्ट फर्जी निकला, क्योंकि हमने अपनी पड़ताल में पाया कि नासा ने अभी तक अंतरिक्ष की जो आवाजें रिकॉर्ड की हैं उनमें ओम की ध्वनि सुनाई देने का कोई सबूत नहीं है और न ही नासा ने कभी ऐसा कोई गलत बयान जारी किया है कि अंतरिक्ष में ओम की आवाज आती है। और हाँ, हमारी पड़ताल में ये बात भी गलत निकली कि अंतरिक्ष में कोई आवाज नहीं सुनाई देती है। टीम फैक्ट चेक, गुड न्यूज टुडे।